यो व्हाट्स अप गाइस, तो आज हम लोग खेलने जा रहे हैं मटिल्डा, एक न्यू हॉरर गेम। इस गेम के अंदर हम लोग 5 साल के एक छोटे से बच्चे हैं जिसकी बड़ी बहन का नाम है मटिल्डा, और जिस हिसाब से इसकी शक्ल है ना भाई, एकदम क्रीपी सी, पक्का भूत इसी के अंदर है भाई, मैं कह सकता हूँ। मतलब ऐसे किसी को कहना नहीं चाहिए बट है भाई इसके अंदर। चालू करके पता कर ही लेते हैं आगे इस हॉरर गेम में हॉरर है क्या। चूज डिफिकल्टी, इजी, नॉर्मल, हार्ड। ये ऑप्शन नहीं देना चाहिए था मुझे, हार्ड। देखते हैं भाई क्या ही हो जाएगा इस छोटी सी गेम में। ऑलराइट, जैसे कि मैंने तुम्हें बताया था कि इस गेम में हम लोग 5 साल के एक छोटे से बच्चे हैं, तो तुम लोग देख ही सकते हो हमारी हाइट कितनी ज्यादा कम है। कि छोटा सा बेड भी हमारे बराबर है, और ये सब हमारे टॉयज पड़े हुए भाई। ये तो मैं ही हूँ ऐसा लग रहा है, मैं भी बचपन में आरसी कार, ये क्या था? मॉम, Hey, sweetie. ओके Come to the kitchen real quick. Your dad and I need to tell you something. Come on, hurry up. तो हमारी मॉम अचानक से आ गई थी और वो कह रहे कि जल्दी से आओ किचन में, मैं और डैड वेट कर रहे हैं मेरा। ये मेरे पेरेंट्स मेरा वेट कर रहे हैं। बाकी हाँ यार, इतना छोटा सा बच्चा हूं मैं और रूम कितना ज्यादा बड़ा दे दिया भाई। ये हम अमीर तो हैं इस गेम में, यानी पढ़ाई वढ़ाई करने के लिए टेबल दिया। हालांकि शायद से भी मैं स्कूल वगैरह नहीं जा रहा हूँ तो मेरे पास बुक्स वगैरह नहीं है, बट टॉयज हैं यार। पेरेंट्स तो अच्छे हैं मेरे, हमें कार्स वगैरह दिला रखी है, और वो स्टोरेज भी है भाई, बहुत सारा टॉय वॉय रखने के लिए। अभी खरीदेंगे बाद में। फोन भी दिला रखा है। ओ तेरी भाई, सही में देखो पूरी ऐश तो करवा रहे हैं पेरेंट्स। बाकी ये एक, ओ भाई ये क्या है? ये क्या अलमारी दी है भाई? ये थोड़े खुफिया से, इसे बंद करो भाई, सब बंद करो। अभी मम्मी पापा बुला रहे हैं, कुछ स्पेशल होगा शायद हमारे लिए, तो चलते हैं फटाफट से उनके पास। हम लोग बिजली का बिल नहीं भरते क्या मम्मी? इतना अंधेरा क्यों है हमारे घर में? रुको यार, ये लाइट है यहाँ पे। हाँ ये भी ना बात। ओके, तो मैं लाइट जला सकता हूँ, इतना भी छोटा नहीं हूँ कि मेरा हाथ लाइट तक ना पहुंचे। तो भाई घर एक्चुअल में हम लोग एक बड़े विला में रह रहे हैं भाई। हेलो मम्मी। ओ ये हमारे डैड है। There you are. Where's your sister? Don't tell me she's still upstairs. अरे मुझे क्या पता वो कहाँ है? Go call her for me. मुझे अपनी बहन को बुला के लाना है। Food's getting cold and we're already running late. Tell her to come down. Now. Go on. अरे जा रहा हूँ यार, क्या हो गया भाई? 5 साल के बच्चे को ऑर्डर दे रहे हैं लोग। बट ठीक है भाई, ये लोग क्या मम्मी पापा ही हैं हमारे? शायद से हमारे मम्मी पापा कहीं जाने के लिए लेट हो रहे हैं। बाकी ठीक है, इन्होंने हमारी बहन को बोला है कि ऊपर वाले कमरे में वो अपने सो रही होगी, उसे लेकर आना है। लाइट जलाओ यार यहाँ पे। इतना बड़ा घर है क्या हमारे पास भाई? एक सेकेंड, कुछ ज्यादा बड़ा घर नहीं लग रहा। मतलब इधर भी इतना बड़ा एक कॉरिडोर है, इधर भी कॉरिडोर है, किचन भी कुछ छोटा नहीं है। अरे एक सेकंड, पापा डांटेंगे, उसे बुलाने भेजा है। चलो भाग के चलते। ऊपर वाले फ्लोर पे आई थिंक अपनी सिस्टर का कमरा है, और यहाँ पर एक ही कमरा है भाई फाइनली। हेलो। और एक कमरे के अंदर 2 कमरा। एक सेकेंड, इनमें से कौन सा डोर होगा? ये वाला? ये बंद ज़्यादा अंधेरा है इसके अंदर। आई थिंक ये वाला डोर है। हाँ, इसके अंदर लाइट जल रही है। अपने सिस्टर, अरे ये क्या है? इतना बड़ा घर क्यों है यार? इन लोग के तो सारा 10,000 स्टेप डेली यहीं पूरे होते होंगे भाई इसके अंदर। ओ अब लग रहा है फाइनली मैं शायद से अपनी सिस्टर के कमरे में पहुंच चुका हूँ। हेलो दीदी। क्यों? डैड वांट्स यू डाउनस्टेयर्स। Right now? यस बहन, राइट नाउ, अभी बुला रहे हैं। ही साउंडेड मैड। Oh no. The world is ending. क्या बोल रही है? आई एम सीरियस। I know. Give me a second. ही सेड हरी, जल्दी चल। You always sound scared when you talk to me. मैं? ठीक है You do. भाई, ये तो एकदम बहन की तरह ही लड़ रही है। फिलहाल अभी ये नॉर्मल बहन ही लग रही है मुझे। अभी इसने ऐसा कुछ भी गलत नहीं करा। Let's go before Dad explodes. चलो ठीक है, फाइनली हमारे साथ नीचे चलने के लिए मानी। A few minutes later. ओके, तो हम अपनी फैमिली के साथ बैठ के डिनर कर रहे हैं। डैड, All right, listen up. Your mom and I are going out tonight. ओ हमारे मम्मी पापा बाहर जा रहे हैं। It's our anniversary. ऐसा अच्छी बात है भाई, इनके एनिवर्सरी, कंग्रेचुलेशंस। We are going to that concert she keeps talking about. You wanted to go to? ओके, ये इसकी बात कर रहे हैं, इसी हमारी बहन नहीं। I was busy. Anyway, we are already running late. We'll be back really late tonight. कितना देर से पर? Very late.
You'll both be asleep by then. So don't wait up for us. Finish your homework, brush your teeth, and don't stay up all night. पहली चीज मैं इतना छोटा बच्चा हूँ, ये साथ में क्यों नहीं लेके जा रहे मुझे? ओके, इनके एनिवर्सरी शायद मेरी वजह से थोड़ी रुइन हो जाएगी, बट कोई नहीं. What if I can't sleep? Then stare at the ceiling dramatically. Or just go bother your sister. Great. And you, Matilda, What? keep an eye on him tonight. He'll be fine. I know, but he is 5. Don't scare him and don't mess with him tonight. I don't scare him. You do. Doors stay locked. अरे इतना मत बताओ, हाँ कर लेंगे यार, जाओ ना तुम दोनों, अपना लेट हो रहे हो तो. Don't open for anybody. नहीं खोलेंगे दरवाजा यार, ठीक है जाओ यहाँ से, चलो. We really need to go. All right. Be good. We'll see you in the morning. ठीक है, तो हमारे मम्मी पापा हमें छोड़कर जा रहे हैं क्योंकि उनकी एनिवर्सरी है, उन्हें किसी कॉन्सर्ट में जाना है. तो वो लोग जा चुके हैं और 28 मिनट्स बीत चुके हैं. हमने खाना वाना एकदम बढ़िया खा लिया है और हम अपने कमरे में आ गए. हमारे मम्मी पापा ने बोला है कि भाई घर का दरवाजा वगैरह बंद रखना, अपना होमवर्क कंप्लीट कर लेना. मॉम मेड होमवर्क फॉर मी. अच्छा मम्मी, हम स्कूल नहीं जाते शायद, अभी हमारा जो होमवर्क है वो मम्मी ने बनाया. शी सेड शी लेफ्ट इट ऑन माई डेस्क. आई विल डू देम बिफोर स्लीपिंग. आई वांट टू शो हर टुमारो. ठीक है, हाँ यार, उन्होंने बोला कि अपना होमवर्क पूरा कर लेना और टाइम से सो जाना, घर के दरवाजे बंद रखना और अपनी बहन को डिस्टर्ब मत करना. तो ठीक है. अरे हमारी हाइट थोड़ी कम है, बट कोई नहीं. कैसे करूंगा मैं? अच्छा मैं कूद सकता हूँ. नाइस. अगर होमवर्क करना है मुझे कूद के चढ़ना पड़ता है भाई. तो मेरा होमवर्क है सर्कल द पिक्चर दैट इज डिफरेंट. ठीक है, सर्कल करने बोला था ना, बट टिक कर रहा हूँ मैं तो यहाँ. नहीं सर्कल है, ठीक है. ओके, सर्कल द बिगर ग्रुप. ओके, 5 साल के बच्चे के लिए भाई ये सिंपल चीजें हैं. सर्कल द कैट. ये ओ, मेरा होमवर्क आई थिंक कंप्लीट हो गया. और हमारी बहन आई है क्या डोर पे, क्योंकि डोर नॉक हुआ है तो ऑब्वियसली. मटिल्डा चालू हो गई नहीं? हो गई है शुरू. मैं नहीं आ रहा, जा भाड़ में जा. मैं अपना लाइट बंद करके सोने जा. देखो मैं समझदार होता, मैं अपना सो जाता, लाइट बंद करके नहीं, लाइट जला के. देखो दीदी ऐसे अच्छी बात नहीं होती. ये क्या था भाई? Boo! कर रही है, हंस के आ रही है भाई. Look at you. You got scared. No I didn't. Yes, you did. I saw your face. Come to my room. Why? I found something under the bed. What is it? इसको इसके बेड के नीचे कुछ मिला है और ये कह रहे कि चलो दिखाते हैं, कोई एक सीक्रेट गेम है जो हम वहां पे खेलेंगे. अबे कौन सा गेम भाई? You will see. Come on. यार ये पक्का भी कोई छुपन छुपाई खेलेगी और मुझे डराएगी. मुझे ऐसे लग रहा है ये ना जैसे बड़ा भाई हमेशा अपने छोटे भाई को डराता है, ऐसी बड़े बहन छोटे बहन को, हमेशा हम अपने छोटे भाई बहनों को डराते हैं ना, तो ये भी ऐसे एक अच्छी दीदी है तो बस हमारे साथ खेलना चाह रही है मैं डरा के. Here, look what I found. ये कोई कौन सा गेम मिला है? Just read it. क्या है इसमें यार? द न्यू फ्रेंड गेम. द न्यू फ्रेंड गेम में हमें क्या करना होता है? साथ बैठना होता है, सिट टुगेदर. सेकंड रूल है होल्ड हैंड्स, हैंड पकड़ने, आंखें बंद करनी है और से टुगेदर हमें बोलना है न्यू फ्रेंड कम प्ले, न्यू फ्रेंड कम स्टे, न्यू फ्रेंड डोंट गो अवे. ओके, भूत बुलाने का तरीका नहीं है, बट तुम अगर सेंटर में देखोगे द न्यू फ्रेंड गेम में 2 लोगों के बीच में एक नया फ्रेंड, एक घोस्ट फ्रेंड ऐड हो रहा है. और अगर हम ये लाइन 3 बार बोलते हैं, न्यू फ्रेंड कम प्ले, न्यू फ्रेंड कम स्टे, न्यू फ्रेंड डोंट गो अवे, बी क्वाइट, बी स्टिल, वेट फॉर योर न्यू फ्रेंड, हमारा एक भूतिया फ्रेंड आ जाएगा. मत खेल मटिल्डा ये गेम, ये अपने छोटे भाई को पागल बना रहे हैं. इट सेज वी गेट अ न्यू फ्रेंड और हम पागल बन गए. Yeah, let's do it. अभी Yup. Sit here. खेलनी पड़ेगी अभी वाली गेम. अरे इसके मुंह पे लाइट मारो कोई. नाउ होल्ड माई हैंड्स. ओके, क्लोज योर आईज. लेट्स गो. आंखें बंद. न्यू फ्रेंड कम प्ले, न्यू फ्रेंड come stay, new friend don't go away. Did it work? I don't know. कुछ भी नहीं हुआ यार. Maybe the new friend is shy. ऐसा तो नहीं होगा वैसे. ठीक है, तो ये जो इसका नया गेम था ये काम तो नहीं करा है, तो अब हम अपना होमवर्क हमने कर लिया था, हम सोने चलते हैं. हमारे मम्मी पापा हमें बता कर गए थे भैया होमवर्क करके चुपचाप सो जाना. ठीक है, तो अच्छे बच्चों की तरह हम लोग अपने कमरे में आकर 1 घंटा बीत चुका है और शायद हमें नींद नहीं आई.
मेरे को भूख लग रही है भाई रात में. माई टमी हर्ट्स. मे बी आई कैन फाइंड सम स्नैक्स इन द किचन. हाँ यार, किचन में इतना बड़ा घर है, पैसा वैसा तो होगा हम पे, तो किचन में स्नैक्स वगैरह रहने चाहिए हमेशा. हेलो मटिल्डा, तू भी तो खाना खाने नहीं आई ना? Mom always hides the good snacks up there. She thinks I can't reach them. हाँ ठीक है, ज़्यादा हीरो मत बन. तो बेसिकली जो हमारी मम्मी है वो सारे अच्छे अच्छे स्नैक्स यहाँ ऊपर इनमें रखती है, क्योंकि उनको लगता है मैं छोटा हूँ, मैं वहाँ तक नहीं पहुँच पाऊँगा, बट हमें पहुँचना है. नीचे खाली रखा हुआ है भाई, सही है. ऊपर पहुँचने के लिए देखो मुझे समझ आ रहा है चेयर लगेगी, और इन चेयर पे मैं कूद के इसे खींच सकता हूँ क्या? ओके नहीं, इन्हें नहीं खींच सकता. इन पे कूद के चढ़. ओ वेट रुको, यहाँ पे है. यहाँ से चढ़ूंगा ऊपर, और वहां तक की जंप तो देखो मैं नहीं मार सकता. ट्राई करें. ओ हो गया, मार दी जंप भाई. लेट्स गो. तो अच्छा खाना इसमें रहता है, और नहीं है इसके अंदर, नहीं है. बंद हो जा. अरे भाई इसको पागल बना दे लग रहा है मम्मी ने. कुछ है ही नहीं इसमें. तो मैंने एकदम अच्छे से देख लिया भाई, यहाँ पर खाना नहीं है. इसके अंदर भी नहीं है, यहाँ भी नहीं है, यहाँ भी नहीं है. कचरे. ओह वेट एक सेकेंड, हमारा घर एकदम सुनसान एरिया में यार. फिर खाना है कहाँ पे? नाउ जस्ट जंप ऑन इट, प्रेस स्पेस टू जंप. अरे वेट एक सेकेंड, अबे मैं तो ऐसे ही चढ़कर आ गया था. यू शुड सर्च फॉर इट देयर. लग रहा है मटिल्डा ने सारा का सारा खाना खा लिया है भाई, कहीं है ही नहीं खाना. चलो फिर कोई फायदा ही नहीं है, जब खाना ही नहीं है तो चलते हैं वापस अपने कमरे में सोने के लिए. क्या हो रहा है यार इस घर में? ऑटोमेटिक लाइट को पागल है क्या? मारेगी तो नहीं ना भाई? इसे पता नहीं क्यों मजा आ रहा है मेरे से पंगे लेने में. मैं जा रहा हूँ सोने. पता नहीं क्यों डराने आ जाती है बात पे. 30 मिनट्स लेटर. अरे मैं सो क्यों नहीं जाता हूँ चैन से यार? मॉम सेड आई शुड क्लीन माई रूम. अरे यार मम्मी यार, सुबह कर लूंगा ना यार. मैंने अपने टॉयज पूरे कमरे में बिखेर रखे हैं, तो मुझे सोने से पहले इन सब की साफ सफाई करके अच्छे से रखना पड़ेगा, तभी मम्मी मुझे और टॉयज दिलाएंगी और आगे से खुश रहेंगी कि भैया ये टॉयज संभाल के रखता है बच्चा. तो सारे अच्छे टॉय उठाकर, मतलब अच्छे क्या सारे ही टॉयज उठाकर अपनी इस टॉय बास्केट में रखते हैं. 3 रख दिया मैंने, एक ये वाला बचा है. लेट्स गो. चलो. अरे बहुत सारी कार्स हैं यार मेरे पे तो. चलो ये भी रख दिया यहाँ पे. फिर से डोर नॉक. ये पक्का मटिल्डा ही होगी यार. देख ऐसा है मटिल्डा, मत कर, मजा नहीं आ रहा भाई बिल्कुल भी. यार मैं सोच रहा हूँ दरवाजा नहीं खोलूँ क्या? चेक द डोर. भैया भाई ये पता नहीं उधर से. एक सेकेंड, ये लाइट कैसे चल रही है इधर? व्हाट इज दैट? टीवी चालू है क्या यार? मटिल्डा नहीं चालू छोड़ा होगा. रुको, ये वाला रूम पहले ऐसा नहीं था. अभी ये क्या है? एक सेकेंड, हमारा ये टीवी रूम है, मतलब मस्त एकदम. इस रूम के अंदर बड़ा सोफा लगा हुआ भाई, छोटा थिएटर बना रखा है टीवी देखने के लिए. और ये देखो मटिल्डा का रूम का कैमरा है ये. इसने वो टीवी क्यों ऑन छोड़ा है भाई? ये जब ऊपर है तो हो. ये क्या हो गया? इसमें सच में भूत है क्या? ये मुझे सिर्फ डरा रही थी. इसने लग रहा है जानबूझ के सीसीटीवी वाला टीवी ऑन करा है ताकि मैं इस कमरे में आऊं और उसकी डरावनी हरकतें देखूं. भाई ये डरा रही है यार सच में भी बहुत ज्यादा. ये क्या है? मुझे नहीं जाना भाई ऊपर. आई एम टॉकिंग डैड्स फ्लैशलाइट. ही कीप्स इट हियर व्हेन द लाइट्स गोज आउट. ओके, इट स्टिल हैज बैटरीज. Dad keeps extra batteries. Press B to reload your flashlight. As long as I keep the house lights on, maybe I won't need it. But if the lights go out, I'll need more batteries. तो मेरे पास एक ये बैटरी है जिसको मैं कम चालू कर सकता हूँ. इसके अंदर नई बैटरी लगाने के लिए मुझे B दबाना पड़ेगा, बट बैटरी ढूंढनी पड़ेगी उसके लिए. और अगर घर में रोशनी है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है. कितने सारे रास्ते हैं भाई यहाँ.
ओके वेट, यहाँ पे भी एक रास्ता है। यार बैटरी का परसेंटेज तो बहुत जल्दी नहीं गिर रहा। बंद करो बंद करो, ज्यादा देर चला के नहीं रखूंगा जब तक नई बैटरी नहीं मिल जाती ना। ओके तो इस रास्ते के थ्रू होता हुआ मैं किचन तक आ गया, बट मैं जा नहीं पा रहा हूं अंदर। ये सब अलमारी मुझे ऐसा लग रहा है मेरे ही छुपने के लिए है भाई। अभी मटिल्डा जब मारेगी ना, जो हमने हार्ड मोड सिलेक्ट करा है, वो भी पता चलेगा कि हार्ड नहीं करना चाहिए था। ओके तो ये आई थिंक हमारे मोम डैड का रूम है। ये मोम डैड का रूम है। इस रूम के बाहर ये टीवी है। इनके रूम के जस्ट सामने मेरा रूम है। चलो लेट्स गो। मैं थोड़ा बस एक्सप्लोर करना आई विल किल यू ऑल। ये पक्का मटिल्डा नहीं लिखा यार, एम से, क्योंकि वहां पर है ना एम डॉट, एम मीन्स मटिल्डा। भाई क्या मजाक चल रहा है? फोन बजा। ओके वेट, फोन मेरे कमरे में ही है भाई। आंसर द फोन पे जो आ रहा है उसमें एक डेविल इमोजी है भाई। क्या हो रहा है ये? हेलो Hello, little brother. कौन है भाई? Your new friend. फिर इस मटिल्डा She is here. किसी ने किडनैप करा क्या उसे? Give her back. No, no, no. She invited me. Your sister is the vessel now. भाई साहब, जो हमने अपना नया फ्रेंड बुलाया था मजाक मजाक में गेम खेलने के चक्कर में, शायद से वो आ गया है, बट मटिल्डा की बॉडी के अंदर उसकी आत्मा आई है। Soon she will kill everyone in this house. Mother, father, you. नहीं यार, You can save her. कैसे? We will play a game. फिर से एक गेम। The new friend game. I made a doll, then I broke her. Hit the piece in your house. Find out. There is a retardant in those. Pick it up. It will help you find the nearest doll baby part. Make her roll again. Put every piece on her bed. But hurry. She's looking for you now. And she doesn't want to be saved. भाई साहब, ये क्या नया टास्क आ गया यार? ठीक है, मैं तुम्हें सब कुछ एक्सप्लेन करता हूँ हुआ क्या है। ओके, इफ आई हियर हर आई हैव टू हाइड, बट शी इज माई सिस्टर, आई हैव टू सेव हर। तो गाइस, बात ऐसी है कि मटिल्डा एक भूत ही बन चुकी है। उसके अंदर जो आत्मा आई है, उसने उसके ऊपर पूरा कंट्रोल रखा हुआ है। वो आत्मा अब मुझे मारना चाहती है। मटिल्डा इस पूरे घर में घूम रही है मुझे ढूंढने के लिए, और वो कभी भी आकर मुझे मार सकती है, बट मुझे उसे नहीं मारना है क्योंकि यार वो मेरी बहन है, मुझे उसे बचाना पड़ेगा। बाकी एक चीज है कि मुझे उसे बचाने के लिए जो भूत है जो उसकी बॉडी के अंदर आया, वो मेरे साथ एक गेम खेलना चाहता है। उसके पास एक डोल थी और उसने उस डोल को तोड़ के उसके अलग अलग पीस पूरे घर में फैला दिए हैं। जिन पीसेस को मुझे ढूंढना है और मटिल्डा के बेड पे जाकर उस डोल को वापस से जोड़ देना है, जिससे कि वो मटिल्डा को छोड़ देगा। अब मुझे नहीं पता भाई वो पीसेस कहाँ पर है। ओ वेट, पहला पीस मुझे मिल भी गया। मैं मेरे रूम में छुपाया था क्या पहला पीस? ओ भाई नाइस। मेरे रूम का दरवाजा कैसे खुला? भाई बैटरी कम है यार। अब समझ आया हार्ड मोड क्या है। हार्ड मोड पे बहुत तेज भागती है। भाई वेट, मैं समझ तो गया। ओह वेट, व्हाट? पीस हर बार रैंडमाइज हो जाएंगे क्या? ओके वेट, मुझे उस डोल का हेड मिल चुका है। ये बहुत तेज भाग रही है यार। ये नीचे थी। भाई ये मैंने गलत ही पंगा ले लिया है, और इस बार तो मुझे एक भी पीस नहीं मिला मेरे रूम में। तो जितने भी पार्ट्स हैं वो हर बार एकदम रैंडम है।
अगर मैं क्लोज्ड क्लोजेट के अंदर छुपाऊं तो मटिल्डा मुझे नहीं देखेगी, वो तो मैं चलो समझ गया। इतना अंधेरा है ना इस घर में। मुझे ना पहले समझना पड़ेगा, कोई ना कोई एक लूप होल तो होगा जो मटिल्डा हर बार मिस कर रही है। वो मैक्सिमम टाइम कहां पर भागती है समझ। ये मुझे सुन तो पा नहीं रही, मुझे ऐसा लग रहा है इसका कोई टाइमिंग है। मटिल्डा may lose track of you but she okay। वो भी जहां जहां जा रही है लाइट बंद करती हुई भी जाती है, ये भी याद रखना है। वो भी नीचे गई है तो मैं इजीली ऊपर जा सकता हूँ, बट वो ऊपर भी आ सकती है, ये याद रखना है। मटिल्डा के रूम में क्लोजेट नहीं है क्या? ये रहा, मैंने एक पार्ट रख दिया है एंड आई डोंट नो भाई कितने पार्ट अभी हैं। हाथ होंगे 2 और आई थिंक बॉटम की बॉडी होगी। कुछ नहीं दिख रहा भाई, लाइट जलानी पड़ेगी। देखो मैं थोड़ी देर ना बस देखना चाहता हूँ कि मटिल्डा यहाँ के करती क्या है। एक डोल का पार्ट आ चुका है पूरे घर के अंदर भाई। देखो यार 3 से 4 पार्ट होंगे, मुझे ऐसा लगता है इससे ज़्यादा नहीं होने चाहिए। मुझे एक बार बस देखना है वो आके यहाँ से नीचे चले जाए, ऊपर नहीं आ रही है वो। इस कमरे तक तो शायद वो आती ही नहीं है। भाई कुछ दिखे तो समझ आए ना यार। ये घर बना तो उस हिसाब से है कि मैं आराम से यहां से भाग सकूं। तो ये है इसका पूरा का पूरा फ्लोर प्लान, जो कि मुझे अब समझ आ गया है। ठीक है, ऊपर वाला फ्लोर बहुत बड़ा है। यहां पर एक और पार्ट मुझे मिला, ये भी रख देते हैं। बॉटम हेड, आई मीन आगे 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 आगे। अगर बाहर की लाइट बंद हुई, लाइट चलाने से फायदा है, लाइट बंद होती है तो बहुत दूर तक पता चलता है और समझ आ जाता है कि मटिल्डा आ रही है। बाकी मैंने हेड लगा दिया है, चेस्ट लगा दिया है, अब 2 हाथ और पैर बचे हैं। भाई ऊपर का फ्लोर के देखो सारी लाइट्स बंद हो गई वापस। इस तरफ मटिल्डा नहीं आई है यानी। वो ये नया रूम है। अगर मैं टाइम पे कूद के छुप भी जाता तो मटिल्डा मुझे नहीं मार पाती, मैंने अभी नोटिस करा। वो आई थी मुझे मारने पर मैंने कूद के बंद कर दिया और मुझे यहाँ पर एक पार्ट मिला है जो कि है हेड। चलो एक हाथ लग चुका है। यार उसने मुझे बोला था ना जीपीएस। अरे वेट एक सेकेंड, मैं इतनी मेहनत क्यों कर रहा हूं? तो मैंने अभी रिकॉर्डिंग पीछे करके देखा, उसने जीपीएस नहीं बोला था, उसने बोला था एक रेडार है जो कि भाई ये तो यहां तक आ गई थी। बट ये कि इसके अंदर अगर मैं छुपाऊंगा तो मुझे कुछ नहीं कर सकती। नहीं, इसमें बच गया यार मरते मरते। वो बार बार यहाँ तक आ ही जा रही है यार, थोड़ी देर वेट करते हैं। तो बेसिकली इस घर के अंदर एक रेडार है जो कि मुझे ढूंढना है। अगर वो रेडार मैंने ढूंढ दिया तो मुझे डोल जितनी भी है ना वो मिल जाएगी कहाँ पर है, उससे मैं लोकेट कर सकता हूँ बेसिकली। यार प्रॉब्लम यही हो रही है कि एक बार मर जाओ ना तो डोल पूरी शुरू से बनानी पड़ रही है। वो ऊपर वाले फ्लोर पे ही घूम रही है यार, मुझे थोड़ा वेट करना चाहिए। फाइनली ऊपर वाले फ्लोर पे उसने आके सारी लाइट्स बंद करी हैं आके।
यार पता है ऊपर वाला फ्लोर मैंने अच्छे से छान मारा है, अब नीचे जाना चाहिए मुझे, मैं मरूंगा अब। यार रेडार कहाँ होगा इस घर में? देखो यार मैंने यहाँ किचन में टेबल के ऊपर चढ़ के बैठा हूँ, बाकी लाइट जला लेते हैं बढ़िया। मुझे ऐसा लगता है मटिल्डा आ भी गई ना, ऊपर तो नहीं चढ़ पाएगी मुझे मारने। यहाँ चढ़ भी जाए यहाँ तो नहीं आ पाएगी। देखो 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 भाग के गई वो। नाइस, तो ऐसी कुछ चीजें पता करनी पड़ेगी जिससे मटिल्डा मुझे ढूंढ ही ना पाए, और ढूंढ भी ले तो पकड़ ना पाए। तो किचन मेरे लिए भी काफी ज्यादा सेफ स्पॉट है। हालांकि यहाँ पर कुछ चीजें मिल जानी चाहिए थी यार, डोल वगैरह, जो कि मुझे नहीं मिली। बट मुझे ऐसा लगता है मटिल्डा अगर यहाँ आएगी तो मुझे नहीं पकड़ पाएगी। बाकी वेट करते हैं एक बारी, वो ऊपर है या नीचे मुझे बस ये पता चल जाए। भाई म्यूजिक तगड़ा बजा रहे हैं पीछे। यार रेडार पता चल जाए ना कहाँ पे पड़ा है। ओए नीचे नहीं गिरना भाई। मैंने इस वाले कमरे की भी लाइट जला दी। मैं बस ना भाग के किचन में आ जा रहा हूँ, छुप के बस देखने के लिए। मटिल्डा भाग के ऊपर गई है, मैंने देखा। इतनी तेज भाग रही है ना भाई ये हार्ड मोड पे, मैं क्या बोलूं। ओके एक नया पार्ट मिला, अब ऊपर जाना है, बट पहले वो नीचे आ जाए। ओके वो भाग के नीचे गई, मैं ऊपर जा सकता हूँ अब। वो भाई उसने लाइट्स नहीं बंद करी, वो जब ऊपर नहीं आती तो अरे बंद करके गई है भाई सारा। मुझे जलाते हुए जाना चाहिए बस। भाई बैटरी कम हो रही है। बाय द वे एक हाथ एक पैर बॉडी, अब बस मुझे एक हाथ और एक पैर और ढूंढना है, काम कंप्लीट है। पूरी बॉडी बन जाएगी और मैं बच जाऊंगा मटिल्डा से। नई बैटरी लगा दी मैंने। अरे भाई वो वेट यहां तक आई थी क्या? ओ मरा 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 मरा। ओ शिट यार, क्या मैं उसमें क्यों भिड़ गया भाई? उस पे चढ़ जाता मैं नहीं मार पाती यार, मुझे रुकना ही नहीं चाहिए था भाई। शुरू से करना पड़ेगा सारा। शिट यार, अच्छे से कर दिया था मैंने, बट ठीक है काफी हद तक मुझे चीजें मालूम पड़ चुकी है, तो इस बार मुझे उतना टाइम नहीं लगेगा शायद से, क्योंकि हर बार डोल पीस। ओ रेडार मिल गया, ये क्या बात होगी भाई? ओ वेट एक सेकेंड, मेरी डोल उतनी कंप्लीट है जितनी मैंने छोड़ी थी। ये हुई ना बात, ये हुई बात। अबे भाई अब तो खत्म है। रेडार बता रहा है कि इधर है मेरी लास्ट डोल। अब ये बट ग्राउंड फ्लोर है या कौन सा फ्लोर है ये नहीं पता। भाई ये तो मजा आ गया, मेरी डोल वेस्ट नहीं हुई, जितनी मैंने बनाई थी बनी हुई। अब मेरे को मटिल्डा से बिल्कुल डर ही नहीं लग रहा यार। हाँ भाई मटिल्डे, भाग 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 भाग। चल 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 चल। मर गया मर गया मर गया मर गया। गलत डायरेक्शन ले ली यार। मेरा दुख पता है क्या है, रेडार मुझे लगता नहीं है मुझे मिलेगा। प्लीज रेडार दे दो मेरा। यार रेडार छीन लिया। छी यार, रेडार ही तो चीज थी, असली आइटम। मेरे को तो याद भी नहीं आ रहा वो मिला कहां से। हाँ ग्राउंड फ्लोर से मिला था क्या? वेट एक सेकेंड यार, मिला कहां से था? ऊपर। अब डर लग रहा भाई इससे यार। रेडार मेरे पास से हाथ में आके चला गया यार। ये जब पीछे भागती है ना भाई, ये मारती ही है, ये क्लियर हूं मैं। अब वो छोड़ती ही नहीं है, ये तो मेरे को समझ आ गया। मैं कहाँ थी? अब मारे ही जा रहे हैं भाई। मैं उसके फुटस्टेप सुन पा रहा हूं। ओके मुझे रेडार मिला। मार दे मार दे मार दे। बच गया, नहीं मारा उसने। ओके तो एक दिखा रहा है इस तरफ। अभी वो मेरे आसपास ही है मटिल्डा, मुझे बाहर नहीं जाना चाहिए। इधर दिखा रहा है बॉडी पार्ट। इस तरफ तो मेरे मम्मी पापा का रूम है ना भाई। इधर कहाँ है? अरे गलत दिखा रहा है ये तो। शायद ऊपर वाले फ्लोर पे है क्या ऐसा?
ये इधर बता रहा है, इधर ही। अबे भाई कैसे पकड़ लेती है यार, इससे तो कैसे भागू भाई। मेरा रेडार इतनी मुश्किल से मिला था यार, बट ठीक है। वो मिला, एक और नया बॉडी पार्ट मिला। अब उससे पहले कि मटिल्डा मुझे मारे, मुझे जाके छुपना है। मुझे इस बॉडी पार्ट को लेकर जैसे तैसे पहुंचना होगा भाई। ये बड़ी मुश्किल से मिला है, क्योंकि ये अगर लगा दिया तो ये वहीं लग जाएगा, वरना इसकी लोकेशन चेंज हो जाएगी। अबे यार, ये यहाँ कैसे आ गई? मैं अगर किसी इसके हाथों नहीं मरना मुझे। अरे भाई क्या म्यूजिक बज रहा है? ओए, एक पार्ट मेरे हाथ में, एक पार्ट यहाँ पड़ा हुआ है। मुझे दोनों पार्ट बता, पर मटिल्डा मुझे मार देगी यार। कोई चांस ही नहीं है, बताइए। यहाँ पर फंस गए तो बचने का कोई चांस ही नहीं है यार। मुझे इस बार दोनों पार्ट मिल गए थे। ओके, तो वो नीचे आ चुके, मैं ऊपर भाग जाता हूँ। देख लिया उसने मुझे शायद। भाई इतनी डबल स्पीड में भाग कर आती है मेरे से तो। भाई वेट, जिन रूम से मुझे ऑलरेडी पार्ट्स मिल चुके हैं उस रूम में पार्ट्स दोबारा आ सकते हैं। इस अलमारी से मैं एक बार ऑलरेडी पार्ट ले गया था, बट उसी अलमीरा में वापस आया है। अब बस डर है, मुझे पता है मैं बाहर जाऊंगा मटिल्डा पकड़ लेगी। वो ऊपर ही है। ओ नाइस। तो दोनों लेग लग चुके हैं, बस अब एक हाथ चाहिए। भाई मुझे ना ये सारे खोल के रखने चाहिए अपने लिए, ताकि कल को मटिल्डा आए तो मैं भाग के इनमें चढ़ जाऊं। देखो आई, बच गया मैं। नाइस, यही करना था मुझे पहले भी। खोल के रखो भाई इसे। पकड़ लेते हो, अब भागने का मौका नहीं है। ये अगर पीछे भाग रही है तो तुम बस 3 सेकंड है, 3 सेकंड में छुप पा रहे हो, ठीक है, वरना कोई चांस ही नहीं है। बाकी ठीक है, थोड़ा सा अच्छा फील हो रहा है कि अब बस एक पार्ट और ढूंढ के लगाने, जो कि मेरे कमरे में ही स्पॉन हो गया। इससे बेस्ट मौका नहीं होगा भाई, इससे बेस्ट मौका नहीं होगा इस गेम को खत्म करने का। मुझे बस अब ऊपर पहुंचना है, बट मैं समझना चाह रहा। ओके, मटिल्डा का हाथ दिखाई मुझे, वो ऊपर गई है शायद से भाग के। मुझे जल्दी से किचन में जाना चाहिए, बट यार किचन सबसे वर्स्ट प्लेस है छुपने के लिए। पहले मटिल्डा यहाँ पे नहीं देख पाती थी, बट अब देखते हैं। अगर वो उतर के सामने गई तो मैं बच गया, मैं गेम खत्म कर दूंगा। ओके, सीढ़ी उतर कर वो आ रही है। वो गई, वो गई। लेट्स गो, लेट्स गो, लेट्स गो, लेट्स गो। यही मौका, यही मौका, यही मौका, मैं बच सकता हूँ भाई। फाइनली ऐसा लग रहा है। भाई कमरा कहाँ है? ये रहा। मैंने सारे पार्ट लगा दिए। ओके, डोल कंप्लीट। नेक्स्ट टास्क, गो टू योर रूम। भाई फाइनली बला टली। कहाँ फंस गया था मैं? मेरे रूम में फोन आ रहा है यार। भाई हार्ड मोड ये होता है भाई, अब समझ यार। बैटरी उठाओ यार, बाद में काम आएगी। मेरा फोन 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 फोन। भाई दरवाजा बंद करो। भाई देख, जो उसने मेरे को गेम खेलने बोला था मैंने सब कर दिया, मुझे बचाव। हेलो। Good job. You found Abby Beast. You put her back to them.
Thank you. I couldn't leave without your help. See you soon. The end. Okay. Chapter 1 finally end हो गया. Matilda isn't over yet. Chapter 2 is currently planned. काफी क्रेजी गेम था यार, मजा आया खेल के. और मैंने हार्ड मोड लगा के इस गेम को और ज्यादा इंटेंस कर दिया था. बट जो भी है, शायद इजी पे खेलता तो उतना डर नहीं लगता मुझे इस मटिल्डा से. बट हाँ, मटिल्डा सीरीज खत्म नहीं हुआ. ये था चैप्टर 1. चैप्टर 2 भी आएगा जिसपे हम वीडियो लाएंगे. लेट्स गो. मजा आया भाई. अगर तुम्हें भी वीडियो अच्छी लगी तो जाके वीडियो को लाइक करो भाई. डरा तो दिया था इसने आज मुझे. एक बार को लग रहा था अब नहीं कर पाऊंगा भाई. पैनल मिल रहा है, आई मीन रेडार मिल रहा है तो ये मार दे रही है. कभी कभी दोनों चीजें मिल जा रही तो ये मार दे रही है. बट लकीली जितनी डोल हम बिल्ड कर दे रहे थे उतनी डोल रहेगी, वरना यार गेम बहुत ही किलसाने वाला हो जाता. बट ठीक है, अभी हमने इसे खत्म कर दिया क्योंकि हम जितनी डोल बना रहे थे वो उतनी मेंटेन रह रही थी. हमें बस नए पीस ढूंढने थे. बट आई होप आपको आज के इस वीडियो में मजा आएगा. वीडियो अच्छी लगे तो जाके वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नहीं हो सब्सक्राइब करना. बाकी मैं तुमसे मिलूंगा